फुल थ्रॉटल देता हूँ तो एक साउंड आता है, वो ठीक होगा कि नहीं मैं आपको सर्विस होने के बाद बताऊंगा। अभी दिखाते हैं आपको। अभी ये रैंप पे चढ़ने वाला है। ओ ओ ओ ओ ओ ओ। डेली 2 बार किक मारना चाहिए, नहीं तो किक में फ्यूल में तो जमा होकर आपका किक डाउन हो सकता है। अच्छा, डेली 2 टाइम किक मारना, ठीक है? ठीक है भैया, थैंक यू। अभी आपको बिल दिखा देता हूँ। हमारा ये बिल जो है, ये देखिए हमारा टोटल बिल आया। ऑलराइट गाइस, इस गाड़ी का 500 किलोमीटर कंप्लीट हो चुका है सिर्फ एक हफ्ते के अंदर। तो समझ सकते हो कितना चला है। वो सब छोड़ो, 500 किलोमीटर कंप्लीट हो चुका है। तो अभी हमें जाना है सर्विस के लिए, क्योंकि इधर सर्विस का साइन भी आ गया और कॉल भी मैंने किया था तो जाने के लिए बोला। अभी गाइस लेट्स गो फॉर सर्विसिंग। अभी सर्विस करने जाते हैं, मैं और हाफिज के साथ जाएंगे। तो लेट्स गो गाइस। फ्यूल भी नहीं है, फ्यूल अप भी कराना पड़ेगा जाते वक्त रास्ते पे। अभी चलते हैं, लेट्स गो। ये रहे हमारे हाफिज सर। ಹಿಂದೆ ಇದೆಯೇನೆ राइट साइड पे। गाइस हमें इसका माइलेज भी पता चल गया। फर्स्ट सर्विसिंग से पहले ही 45 का प्लस दे रहा है। हाँ, देखिए फ्यूल एम्प्टी होने के बाद हम लोगों ने 46 किलोमीटर चलाया और ये रहा शोरूम। 46 किलोमीटर चलाने के बाद भी अभी तक बंद नहीं हुआ। भरोसा नहीं हो रहा है गाइस। तो फर्स्ट सर्विसिंग के बाद कितना ज़्यादा देगा सोचिए। तो सबसे पहले फ्यूल अप करवाते हैं, उसके बाद चलते हैं अंदर। हाँ। ठीक है ना? आ रहे रुको, फ्यूल अप करवा के आते हैं। हाँ, मैं तो अंदर का सीट खोल रहा था। हेलो, चलिए गाइस। सर्विसिंग अब्दुल्ला। सर्विसिंग इसके अंदर होता है गाइस सर्विस। तो अभी पेपर वर्क वगैरह हो रहा है, एंट्री वगैरह करेंगे तो उसके बाद नंबर आएगा, कितने नंबर पे सर्विस होगा वगैरह। प्रॉब्लम की वजह से गाड़ी कौन चला है? प्रॉब्लम माने अलग बेसि टानोते यार पर এটা শব্দ ওলায়, মানে ফুল যেতে টানা হয় তেতিয়া ইয়াৰ পৰা টিং মানে এটা লোহাৰ শব্দ ওলায়। আপোনালোকে ভিতৰত বহি ল'ব পাৰে, ভিতৰত বহুত জাগা ঠিক আছে। আছে, কিমান সময় লাগিব? 4টা बजिबो। गाइस अभी कस्टमर लॉन्च में बैठने के लिए बोल रहे हैं, तो कस्टमर लॉन्च के अंदर चलते बैठते हैं। और क्या यहाँ पे सर्विस वगैरह हो रहा है, देखिए बस। हम लोगों ने बहुत टाइम अंदर बैठा। अभी मिल्की को शायद, मिल्की मतलब मेरे स्कूटी को शायद तो वो सर्विस करा रहे हैं। तो अंदर जाके देखते हैं क्या क्या सर्विस होता है क्या नहीं। मैंने बोला लाइक थोड़ा फुल थ्रॉटल देता हूँ तो एक साउंड आता है, वो ठीक होगा कि नहीं मैं आपको सर्विस होने के बाद बताऊँगा। अभी दिखाते हैं आपको। ये रहा अपना मिल्की। अभी ये रैंप पे चढ़ने वाला है, सर्विस होने वाला है। एंटॉर्क 125 का फर्स्ट सर्विस। चलो ओ ओ ओ ओ ओ ओ। मिल्की उठ गया ऊपर, मिल्की उठ गया ऊपर। नींद आता था मुझे। बहुत टाइम वेट किया हम लोगों ने, फाइनली 4 घंटे वेट किया। वैसे इनका भी दोष नहीं है, क्योंकि बहुत सारे बाइक्स आते हैं ना, सीरियल नंबर वगैरह होता है, उसके हिसाब से ही देते हैं। इसमें भी सिर्फ इंजन ऑयल चेंज होगा। ये भैया हमारा गाड़ी का सर्विस कर रहे हैं। भैया आपका नाम? मेरा नाम शंकर दास है। शंकर दास। हाँ जी। ये इसका इंजन ऑयल है, पुराना वाला। अभी नया वाला लगेगा।
ये वाला लगेगा है ना? ये वाला लगेगा। ये वाला टीवीएस का ऑफिशियल उनका है, ट्रू फॉर अल्ट्रा स्मूथ बाइकिंग, तो ये लगेगा अभी। तो एयर फिल्टर क्लीन होगा। ये एयर फिल्टर है ना? ये एयर फिल्टर क्लीन होगा अभी, ये खोल लिया है ऑलरेडी। ये इसका एयर फिल्टर है, ये क्लीन होगा। यहाँ पे बहुत सारे रैम्प्स है, 1 2 3 4 5 रैम्प्स है, और उधर एक RR 310 का रैम्प है। तो उधर वॉशिंग होता है, सब होने के बाद, काम वगैरह होने के बाद सुखा वगा के पॉलिश करके ये लोग डिलीवरी मतलब फिर से आपके हाथ में गाड़ी दे देते हैं। और ये भी खोला जा रहा है। ये क्या खोल रहे हैं आप? ये वेरिएटर कवर क्लीन हो, सीट कवर। अच्छा, सीट क्या कवर? सीट कवर, सीट वेरिएटर कवर बोलता है इसको। अच्छा, वेरिएटर कवर, इसको वेरिएटर कवर बोलते हैं। इसको भी क्लीन करेंगे ये रहा। इसका ये किक है ना? ये सीट चेंज होने के जाम हो गया, अच्छा अच्छा, इसको फ्री करना है, इसलिए इसको खुला। इतने दिनों में कितना ज़्यादा धूल मिट्टी निकल रहा है, पूरा डिटेल में ये लोग क्लीन करते हैं। ये क्या है भैया? क्लीनर है। इसलिए साउंड आ रहा था इससे। ये जाम हो गया था इसलिए साउंड आ रहा था। पूरा रेस डालता हो तो साउंड आता है। अच्छा, अभी तो पूरा सही हो गया ना? तो भैया आप जब गाड़ी राइड करते हो तो जी सीट नहीं मरती हो ना गाड़ी पे, जी, कभी नहीं मरा अभी तक। इसलिए आपका किक में प्रॉब्लम हो रहा था। तो डेली 2 बार किक मारना चाहिए, नहीं तो किक में धूल मिट्टी जमा होकर आपका किक जाम हो सकता है। अच्छा अच्छा, डेली 2 टाइम किक मारना, ठीक है? ठीक है भैया, थैंक यू बोलने के लिए। अभी पता चल गया, तो डेली सुबह कम से कम 1 बार करके 2 बार करके किक मारेंगे तो गाड़ी सही रहेगा, इसीलिए वो साउंड आ रहा था। अभी क्या इंजन ऑयल डालने वाले हो? इंजन ऑयल डालने वाला हो अभी। हाँ हाँ, 880 ml लगेगा, पूरा नहीं लगेगा है ना? पूरा नहीं लगेगा। अभी आपका गियर ऑयल चेंज होगा, जो 120 ml लगता है। अच्छा, गियर ऑयल चेंज होगा। 1 लीटर का टैंक आता है। हाँ हाँ हाँ, 80 ml इंजन में जाएगा और 120 ml गियर बॉक्स में जाएगा। अच्छा अच्छा, पूरा कैलकुलेटेड है एकदम। ये जो गियर ऑयल है ना, गियर ऑयल अभी गियर ऑयल, नट है, यहाँ पे भरने रहते हैं। अच्छा अच्छा, और कुछ जगहों पे ऑयलिंग वगैरह कर रहे हैं ताकि सब स्मूथ हो जाए। अभी ये नीचे उतर रहा है। शायद मिलके का सर्विस कंप्लीट हो गया भैया, हो गया। तो चलो, अपना मिलके अभी रेडी है। और भैया यहाँ पे जो सर्विस का साइन आता है, अभी ऑफ करके देता हूँ। हाँ हाँ, और नेक्स्ट सर्विस में आएगा। तो भैया कैसे हैं आप? अच्छा हो, आपका नाम? मेरा नाम हरकुमार सरकार। अच्छा, आपसे मिलकर अच्छा लगा सर। थैंक यू। अभी भैया राइड करने जाएंगे? अभी टेस्ट राइड करने के लिए जाएंगे एक बार। हाँ हाँ, देख के आइए आप। ठीक है, वैसे अभी अपने गाड़ी पे पॉलिश हो रहा है। सो गाइस, ये रहा हमारा गाड़ी पॉलिश होके रेडी है। अभी भैया से 1-2 क्वेश्चंस पूछते हैं। तो भैया आप बताइए, आपका एक्सपीरियंस कितने साल का है? मैं 2011 से काम स्टार्ट किया था, अभी 2023 रनिंग हो गया। 2011 से काम कर रहे हैं आप? अच्छा, तो 12 साल हो ही गया। भाई साहब, इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस और बहुत प्रोफेशनल है भाई। तो बहुत सब प्रोफेशनल्स के हाथों ही गाड़ी सर्विस होता है। अगर आप यहाँ पे आओगे तो सब सारे प्रोफेशनल ही मिलेगा आप लोगों को। ऐसा नहीं है कि उल्टा सर्विस, बहुत अच्छा सर्विस मिलता है यहाँ पे। ऐसा नहीं है कि बड़ा चढ़ा के बोल रहा हूँ। मैं मेरा खुद का गाड़ी ये सर्विस कर रहा हूँ। नो पेड प्रमोशन, नो नथिंग। मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ आप लोगों को कि मतलब यहाँ का एक्सपीरियंस कैसा है।
ठीक है गाइस, अभी एक टेस्ट राइड मार के आते हैं, आप लोगों को फिर बताएंगे। तो कैसा रहा, ठीक ठाक है ना? नहीं, बहुत अच्छा हुआ। लाइक यहाँ पे एक साउंड आता था पहले, अभी नहीं आता, अभी सब वो सॉल्व हो। ठीक है। तो फाइनली काम हो गया। हो गया। तो अभी आपको बिल दिखा देता हूँ। हमारा ये बिल जो है, ये देखिए, हमारा टोटल बिल आया है 399। ये सिर्फ मोबाइल का चार्ज है, 399 हुआ है। 400 रुपये, 400 रुपये में कोई सर्विस करा था क्या? बहुत कम है, 400 रुपये में सर्विस के बहुत कम है। तो अभी स्कूटी को लेते हैं। हाँ और चलते हैं। स्कूटी ओके। को बोलते हैं, मिल गया हमारा। चलो ओके, लेके आओ। सर्विस हो गया, अभी चलते हैं। कितना टाइम वेट करने के बाद फाइनली हो गया। फाइनली हो गया। फाइनली बहुत टाइम वेट करना पड़ा, बाप रे, 4 घंटे वेट करना पड़ा। लेकिन अभी अच्छा लग रहा है, बहुत लाइक रिफाइंड लग रहा है, चलाने में बहुत अच्छा लग रहा है। हाँ। और इधर का मैनेजमेंट भी बहुत ठीक है ना? ठीक ठाक तो मतलब बहुत अच्छा है। लाइक इतना अच्छा बिहेवियर, इतना प्रोफेशनल, लाइक इतना प्रोफेशनल लोग यहाँ पे काम करते हैं ना, बहुत अच्छा लगा।